हे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ एक न्यू एंड यूनिक और बहुत ही इंटरेस्टिंग कार। आपको सबर तो हो ही नहीं रहा होगा, चलो आप दिखाई देते हैं, वेट किस बात का है ना। तो गाइस, ये है हमारी ऑफ रोडिंग रिमोट कंट्रोल कार। तो गाइस, जैसे कि आपको दिख रही है एंड इसका लुक मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस, ये वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें गाइस। और दूसरी बात, इस कार की अनबॉक्सिंग हम अपने नेक्स्ट पार्ट में करेंगे, तो उसे मिस ना करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय गाइस।